दोस्तों ये 3 गैजेट आपके किचन में है तो आपके काम को और भी आसान कर देगा। दोस्तों अब जरा इस गैजेट को देखिए। दरअसल जब हमें आटे को गोल गोल रोटी बनाने के लिए होता था तो हाथ से काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती थी, लेकिन इस गैजेट की सहायता से काफी कम समय में गोल गोल रोटी बना सकते हैं। दोस्तों अब जरा इस गैजेट को देखिए। दरअसल जब सिम जैसे सब्जी को कुछ इस तरह काटना हो तो इस गैजेट की सहायता से आप बहुत आसानी से काट सकते हैं। बस सब्जी गैजेट के अंदर डालकर खींच देना है। नेक्स्ट, ये गैजेट दरअसल जब भी हमें अदरक लहसुन जैसे मसाले कुछ इस तरह काटना हो तो इस गैजेट की सहायता से काट सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।